तो हेलो गाइस, वेलकम टू टेकपॉट। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको 10 ऐसे फनी साउंड इफेक्ट के बारे में बताएंगे जिसको देखने के बाद आपको किसी और वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ऐसी बहुत सी वीडियो आने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। Oh, no, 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 no.